जैसे भी 5 किलोवाट वाला अपना स्पॉट वेल्डिंग मशीन डिस्पैच कर रहा है आसाम में। आप देख लो ऐसा कुछ बॉक्स मिलेगा, इसमें आपको प्रॉपर मेंशनड है 5 किलोवाट। और इसको ऑन करने के लिए आपको कुछ नहीं करना, बस एक वॉल्यूम को आपको ऐसा स्विच करना है। ये देख लो आपको बैटरी का कितना वोल्टेज है सब दिखा रहा है एकदम प्रॉपर। इसमें आप रेगुलेट कर सकते हो आपको कितना टेम्परेचर में चाहिए रहेगा मशीन। और उसके साथ साथ यहाँ पर इस पर आपके प्रोब्स देख लो, 100% प्योर कॉपर वायर के प्रोब्स रहेंगे यहाँ पर। और फिर आपका फुट पेडलर दिया हुआ है ताकि आप आराम से स्पॉट कर पाओ एफर्टलेसली। यहाँ पर अभी एक पीस ये वाला मशीन जा रहा है आसाम। अगर आपको भी ऑर्डर करना है ऐसी कोई भी आइटम तो नंबर स्क्रीन पे दिया हुआ है, फटाफट से अगर अपना ऑर्डर प्लेस करो।